Rizwan Bhai, please pick up the phone. सो हेलो दोस्तों, मेरे चैनल का होस्ट हो आपका रिंगटोन प्रिंसिपल। तो उससे मैं आपके लिए कोई नई रिंगटोन वीडियो लेके आ चुका हूँ। तो दोस्तों मेरे को कमेंट आया था रिजवान भाई नाम का रिंगटोन बनाना, तो मैं रिजवान भाई नाम का रिंगटोन लेके आ चुका। अगर आप फर्स्ट टाइम आए तो इंटर बनाना। दोस्तों अगर आपको भी इस नाम का रिंगटोन चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना, या आपका अपनी फैमिली का या अपने जेफ का, आपको किसी भी नाम का रिंगटोन चाहिए तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको उस नाम का रिंगटोन जल्द से बना के दे दूँगा। और दोस्तों इससे पहले मैं आपको ये बता दूँगा, अगर आपको रिंगटोन सेट करने में कोई दिक्कत होती है तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना। मैं आपको बता दूँगा रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लो। इससे क्या देगा, जब हम वीडियो डालेंगे आपके नाम की नोटिफिकेशन से हो जाएगी। और अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में चैनल की लिंक दे रखा, वहाँ जाकर अपने नाम का रिंगटोन इजीली डाउनलोड करके और अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। अभी तक आप मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो। इंस्टाग्राम की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर यहाँ आपको कोई दिक्कत हुई तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, वहाँ मुझे ढेर सारी बात हो सकेगी। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूले। मिलता है नेक्स्ट में, तो तक टाटा बाय, ख्याल रखो। Rizwan Bhai, please pick up the phone. Rizwan Bhai, please pick up the phone. Rizwan Bhai, please pick up the phone. Rizwan Bhai, please pick up the phone.